नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube चैनल ट्रिमर ट्यूटोरियल में। जैसे कि दोस्तों मैं हर मशीन पर वीडियो बनाता हूं। आज एक जेमी का प्रोफेशनल ट्रिमर आया है और इसमें साउंड का प्रॉब्लम है। ये देखिए दोस्तों, तो ये साउंड का प्रॉब्लम कम कैसे होता है, आज मैं इस पर वीडियो बना रहा हूं। और जो कोई भाई मेरे चैनल पर नए हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन उन्हें मिलती रहे। दोस्तों ये प्रॉब्लम मोटर की फिटिंग में थोड़ा बहुत भी अगर फ़र्क आ जाता है उससे होता है। तो आज मैं देखो आपको बताऊंगा कि इसमें अगर ऐसा कोई प्रॉब्लम किसी भाई के पास आता है तो उसको किस तरीके से रिपेयर कर सकता है। और दोस्तों प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन उन्हें मिलती रहे। ये दोस्तों साउंड प्रॉब्लम बहुत कॉमन है और कई कई मशीनों में बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो जैसे इलेक्ट्रिक वाली में भी होता है, तो उस पर भी मैं वीडियो बनाऊँगा। आज मैंने बोला चलो ये जेमी में आया है प्रॉब्लम, तो इसको सॉल्व करते हैं। और जैसा मैं करूंगा वैसा आपको करना है। सबसे पहले आपको मशीन पूरी खोलनी है। और वीडियो दोस्तों अंत तक जरूर देखें, इसमें आपको पता चलेगा कि मैं कहाँ क्या क्या करता हूँ। जब भी ऐसा कोई काम आता है दोस्तों, तो आपको मोटर पूरी खोलनी पड़ेगी मशीन, उसके सिवा आपको समझ नहीं आएगी। देखिए दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूँ, जहाँ पर गैप बढ़ जाता है दोस्तों, इस वजह से ये प्रॉब्लम होता है। अब अगर ऐसा कोई गैप बढ़ जाए तो आप क्या करोगे। तो मैं आपको सिंपल बताता हूँ, इस तरीके से कागज लीजिए, और इसको वापस वैसा का वैसा रख दीजिए। इसको बोलते हैं दोस्तों पैकिंग का प्रॉब्लम। मतलब ये हर मशीन में होता है, जैसे ज़्यादा काम करने से प्लास्टिक है या मोटर गर्म होने से प्लास्टिक में थोड़ा अनबैलेंसिंग हो जाता है, उस वजह से ये प्रॉब्लम क्रिएट होती है मशीनों में। देखिए दोस्तों,
तो दोस्तों आज के वीडियो में अपन ने देखा कि साउंड का प्रॉब्लम कैसे सॉल्व होता है। तो दोस्तों आज मैंने आपको बता दिया कि ये साउंड अगर किसी भी भाई के पास ऐसा प्रॉब्लम आता है तो उसको रिपेयर किस तरीके से किया जाता है। तो दोस्तों वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।